जो इस्थमिया की कंडीशन बन जाती है, निमोनिया का इशू बन जाता है, ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम आ जाता है, बहुत ज्यादा खड़खड़ाहट वाली खांसी, गोते वाली खांसी, और उसके साथ फेफड़ों के अंदर बहुत ज्यादा इन्फेक्शन, रेशा, और उसके साथ जब सांस लेते हैं तो सीटियों की आवाज, और सांस वाली नाली में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन, और सीने के ऊपर दबाव, और सीने में दर्द, और उसके साथ लंग्स का बहुत ही कमजोर हो जाना। अगर इस तरह का प्रॉब्लम है तो आप फेफड़ों से रेशा निकालने के लिए, इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए, और इस तरह की खांसी को कंट्रोल करने के लिए, एस्थमा को, ब्रोंकाइटिस को कंट्रोल करने के लिए एंटीमोनियम टाट मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, और कुली तौर पर इस मसले से निजात हासिल कर सकते हैं।